Good morning students, welcome to our online class. Students, yesterday we have studied lesson 4, Democratic Republic of the Congo, Land of Dense Forest. Today we have to do book exercises, but before that let us recapitulate what we have studied in this lesson 4. Students, first of all we learned the location of this country, Democratic Republic of Congo. It is located in the equatorial region, that means near the equator. Equator passes through the north of this country. Then we also studied about its climate. It has a hot and humid climate. And then we also read an important feature of this country, that is River Congo, which flows through it, and it is also called the Zaire River and is the second longest river of the Africa. Then students, we have studied about its vegetation. This land is covered with thick forest. Here many hardwood trees are also found, like mahogany, ebony, etc., which provide the raw material for industries. Then students, we have learned about the wild animals. This country, forests in this country are the habitat for a number of birds, reptiles, animals, insects, and therefore it is also called the natural zoo of the world. A special kind of animal named okapi is also found here. Then students, we have read about the people of this country. The people of this country, main occupation of these people is farming and the mining, and the country is thinly populated. And we also read about the transport system. It has poor transport system. Water is the main transport here. River Congo is used for transport, and it is also water here is also used for hydroelectricity. So water is an important resource here. So students, now we should come forward to do the exercises. You can open your book on page number 27. Hurry up, open your book on page number 27. We are starting exercise A. Exercise A, which is relating to tick the correct answer. We have to choose the right answer from the given option and tick mark it. So student, first I am going to read it. Which important line of latitude passes through Democratic Republic of Congo? Democratic Republic of Congo country mein se kaun sa important latitude pass hota hai? Abhi humne padha tha, abhi humne revise bhi kiya. Equator इस कंट्री में से पास होती है, ये इक्वेटर के नज़दीक है. सो हमारा राइट आंसर क्या है? इक्वेटर. सो स्टूडेंट्स, टिक मार्क ऑप्शन ए, इक्वेटर. आई हैव रिटन द करेक्ट आंसर्स हेयर ऑन द बोर्ड ऑल्सो. दीज आर द करेक्ट आंसर्स ऑफ एक्सरसाइज ए. फर्स्ट का करेक्ट आंसर है इक्वेटर, जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है. तो आप बुक में ऑप्शन ए को टिक कीजिए. सेकेंड इज, विच इज द characteristic vegetation of Democratic Republic of Congo. इस कंट्री की वेजिटेशन किस तरह की है, यहाँ किस तरह के प्लांटेशन है? तो हमने अभी पढ़ा था यहाँ पे फॉरेस्ट, थिक फॉरेस्ट है, और ये फॉरेस्ट हमेशा ग्रीन रहते हैं. दे रिमेन ग्रीन थ्रू आउट द ईयर एंड सो दे आर कॉल्ड एवरग्रीन फॉरेस्ट. सो लैंड इज कवर्ड विद एवरग्रीन फॉरेस्ट. तो हमारा आंसर राइट वही है, एवरग्रीन. तो आपको ऑप्शन ए को टिक करना है. सेकंड आंसर में ऑप्शन ए, एवरग्रीन, राइट कीजिए. थर्ड इज, चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. स्टूडेंट्स, नीचे ऑप्शंस में तीन स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, उसमें से जो गलत स्टेटमेंट है हमें उस पर टिक लगाना है. नोटेड, जो स्टेटमेंट गलत है हमें उसे ढूंढना है और उस पर टिक करना है. तो पहली स्टेटमेंट, रिवर कॉन्गो इज एन इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो. जो कॉन्गो रिवर है, यहाँ का एक खास
खास चीज है, बिल्कुल सही, रिवर कॉन्गो यहाँ का एक इम्पॉर्टेंट फीचर है, तो ये सही है, इस पे हम टिक नहीं करेंगे। सेकंड, कॉन्गो आल्सो कॉल्ड जायरे इज द लॉन्गेस्ट रिवर इन अफ्रीका। कॉन्गो जिसे जायरे भी कहते हैं, वो लॉन्गेस्ट रिवर है अफ्रीका की। नो स्टूडेंट्स, ये रॉन्ग है, कॉन्गो लॉन्गेस्ट नहीं है, सेकेंड लॉन्गेस्ट है। तो ये स्टेटमेंट गलत है और हमें इसी पर टिक लगाना है। तो आप थर्ड के आंसर में ऑप्शन बी को टिक करेंगे जिसमें लिखा हुआ है कॉन्गो इज द लॉन्गेस्ट रिवर इन अफ्रीका। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं फोर्थ पे। द क्लाइमेट ऑफ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो इज, इस कंट्री का क्लाइमेट किस तरह का है। हम कई बार पढ़ चुके हैं स्टूडेंट्स, हॉट और ह्यूमिड, आई थिंक ये आपको लर्न हो गया होगा। क्लाइमेट ऑफ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो इज हॉट एंड ह्यूमिड। तो राइट ऑप्शन है ए, हॉट एंड ह्यूमिड, ऑप्शन ए हॉट एंड ह्यूमिड पर टिक करना है। फिफ्थ वन, विच इज एन इम्पॉर्टेंट सी पोर्ट ऑफ द कंट्री। इस कंट्री का इम्पॉर्टेंट सी पोर्ट यानी समुद्र किनारे बना हुआ पोर्ट, सी पोर्ट, तो इम्पॉर्टेंट सी पोर्ट है माता दी। तो हम ऑप्शन बी माता दी पर टिक करेंगे। तो फिफ्थ में आपको स्टूडेंट्स ऑप्शन बी माता दी पर टिक लगाना है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं एक्सरसाइज बी। एक्सरसाइज बी स्टूडेंट्स रिलेटिंग टू मैथ द फॉलोइंग। यू आर गिवन टू कॉलम्स, वन हेयर विच इज नंबर्ड 1, 2, 3, 4, 5 एंड सेकेंड कॉलम ऑन द राइट साइड विच इज नंबर्ड ए बी सी डी ई। तो हमें फर्स्ट कॉलम के साथ उसका राइट आंसर जो है वो कॉलम बी में से ढूंढ करके उसे मार्क करना है। तो स्टूडेंट्स चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले है कसावा, इसमें से कसावा किसके साथ मैच होता है। स्टूडेंट्स यू नो कसावा इज द स्टेपल फूड क्रॉप ऑफ दिस कंट्री, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। तो कसावा ये क्रॉप है, फूड क्रॉप है, स्टेपल फूड क्रॉप। तो फर्स्ट नंबर हमारा डी से मैच होता है, इसलिए हम डी के सामने यहाँ पे हम वन लिख देंगे और इसे सर्कल कर देंगे। यू कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस इन योर बुक्स, स्टेपल फूड क्रॉप के सामने यू कैन पुट नंबर वन एंड सर्कल इट लाइक दिस। चलिए सेकेंड पे फार्मिंग एंड माइनिंग। फार्मिंग एंड माइनिंग स्टूडेंट्स यहाँ के लोगों का मेन ऑक्यूपेशन है, तो हम इसे मेन ऑक्यूपेशन से मैच करेंगे यानी ऑप्शन ए से। तो हम ऑप्शन ए मेन ऑक्यूपेशन के सामने टू नंबर लिख के इधर हमने एक छोटा सा सर्कल कर दिया। तो सेकंड वाला ऑप्शन ए से मैच हो गया। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पर बंटू। बंटू स्टूडेंट्स यहाँ पे जो ट्राइब्स हैं, इस कंट्री में कई ट्राइब्स हैं, उसमें से लार्जेस्ट ट्राइब का नाम है बंटू। तो बंटू जो है वो यहाँ का लार्जेस्ट ट्राइब है, तो ये ऑप्शन बी से मैच हो रहा है, इसी लार्जेस्ट ट्राइब ऑप्शन बी के सामने हम लिखेंगे थ्री और इसको सर्कल करेंगे। नेक्स्ट इज पिग्मीज। पिग्मीज ये प्रिमिटिव ट्राइब है स्टूडेंट्स, और पिग्मीज इस ट्राइब के जो लोग होते हैं, वी हैव रेड अबाउट देम, दे वर शॉर्ट स्टेचर्ड, छोटे कद के होते हैं। तो यहाँ हमें इस कॉलम में शॉर्ट स्टेचर्ड दिया हुआ है सी ऑप्शन पर, ये पिग्मीज के लिए है, तो हम इसको इससे मैच करेंगे और सी के सामने हम लिखेंगे फोर और इसे सर्कल करेंगे। नाउ लास्ट इज द किंशासा। यू ऑल नो किंशासा इज द कैपिटल ऑफ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, सो इट इज द कैपिटल सिटी। तो ये ई से मैच होगा, इसीलिए ई के सामने हम लिखेंगे फाइव और इसे सर्कल करेंगे। आई होप आपने ये दोनों एक्सरसाइजेस, एक्सरसाइज ए और एक्सरसाइज बी, बुक में अच्छे से कर ली होगी। एक बार फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, यू कैन चेक विद मी। एक्सरसाइज ए में मैं फिर से आंसर्स रिपीट कर रही हूँ। एक्सरसाइज ए में फर्स्ट का आंसर ऑप्शन ए है इक्वेटर, सेकंड का आंसर ऑप्शन ए एवरग्रीन, थर्ड का आंसर ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में जो स्टेटमेंट दी है कॉन्गो आल्सो कॉल्ड जायरे इज द लॉन्गेस्ट रिवर इन अफ्रीका, ये स्टेटमेंट को टिक करना है क्योंकि ये गलत स्टेटमेंट है और हमें गलत स्टेटमेंट ढूंढनी थी। आंसर फोर्थ में ए ऑप्शन हॉट एंड ह्यूमिड, आंसर फिफ्थ में बी ऑप्शन माता दी। चलिए एक बार एक्सरसाइज बी के आंसर्स भी चेक कर लीजिए। फर्स्ट कसावा मैच होगा स्टेपल फूड क्रॉप से,
कसावा यहाँ की स्टेपल फूड क्रॉप है, फार्मिंग एंड माइनिंग ये ए ऑप्शन से मैच हो रहा है, ये इस कंट्री का मेन ऑक्यूपेशन है। देन बंटू, बंटू इज द लार्जेस्ट ट्राइब फाउंड इन दिस कंट्री, तो थर्ड ऑप्शन बी से मैच हो रहा है, लार्जेस्ट ट्राइब। देन इज पिग्मीज, पिग्मीज प्रिमिटिव ट्राइब है, इस ट्राइब के लोग शॉर्ट स्ट्रेचर होते हैं, तो इसे हमने शॉर्ट स्ट्रेचर से मैच किया है। देन किन्शासा इज द कैपिटल सिटी ऑफ दिस कंट्री, सो वी हैव मैच्ड इट विद कैपिटल। ओके, सो दीज वर एक्सरसाइजेज ए एंड बी। टुमारो वी विल डू मोर एक्सरसाइजेस, एक्सरसाइज सी एंड डी। ओके, टिल देन स्टूडेंट्स, गुड बाय।